हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। दोस्तों मैं इरफान मलिक। दोस्तों ये TVS एंटॉर्क है मेरे पास में BS6 E20 मॉडल और 100 कुछ किलोमीटर गाड़ी अभी चली है। 2-4 दिन पहले गाड़ी सेल हुई थी। लेकिन गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम क्या है दोस्तों, जब गाड़ी को हम चलाते हैं गड्ढों में जाती है, बिना गड्ढों के भी इसमें एक बहुत बड़ी वाइब्रेशन महसूस देती है। हैंडल के अंदर भी और पीछे पहिए के अंदर भी बहुत बड़ी वाइब्रेशन महसूस देती थी। तो हम इसमें लगभग पूरा दिन हमको लगे हुए हो गया। सभी सामान हमने इस वाली गाड़ी का चेंज करके देख लिया। ये भी नई गाड़ी है हमारे पास में। क्लच की पूरी असेंबली हमने इसके अंदर बदल के देखी, बेल्ट सहित गोली वोली सब कुछ हमने इसके अंदर चेंज करके देखी। वैसे जो ये प्रॉब्लम आ रही थी, ये पीछे वाली पुली बदलने से ठीक हो जाती थी, ये प्रॉब्लम कंपनी का कहना था। लेकिन इस गाड़ी में ये पुली बदलने से भी हमने पूरी कंप्लीट पुली चेंज की, तब भी ठीक नहीं हुई। तब हमने खोला इसका गियर बॉक्स। अब गियर बॉक्स खोलने के बाद दोस्तों जो हमें इसमें फॉल्ट मिला है वह मिला है हमें जो हमारी क्लच वाली शाफ्ट होती है, इस वाले बैरिंग में फंसती है। यानी एक बैरिंग तो दूसरे चैम्बर में होता हुआ लगा हुआ और एक इस वाले चैम्बर में होता है। जो ये खाली जगह आपको दिख रही है बैरिंग की, तो ये क्लच वाली शाफ्ट का जो बैरिंग है बड़े वाला, ये वाला बैरिंग इसका ख़राब हो रहा है। उसके अंदर रड़क है बैरिंग के अंदर। हमने बैरिंग को घुमा करके देखा है तो उसके अंदर रड़क है। ये वाला बैरिंग, इसके अंदर बहुत ज़्यादा रड़क आ रही है। मतलब हाथ से घुमाने में ही इसको पता लग रहा है कि हाँ इस बैरिंग के अंदर प्रॉब्लम है। और इसके अंदर हल्की सी प्ले भी थी। चलो प्ले अगर हल्की फुल्की हो ओरिजिनल बैरिंग में तो वो चल जाती है, लेकिन रड़क अगर है, अगर गरड़ करके चल रहा है, हम चला के उसके देख रहे हैं और वो रगड़ सी महसूस उसके अंदर दे रही है, तो इसका मतलब है बैरिंग के अंदर प्रॉब्लम है। तो इस बैरिंग को अब हम नया चेंज करने वाले हैं। और इस बैरिंग की वजह से हम लोग इस गाड़ी में पूरा दिन लगभग हमें हो चुका है इसमें लगे लगे उस प्रॉब्लम को निकालने के चक्कर में, क्योंकि अभी नई गाड़ी है और कुछ ज़्यादा कर भी नहीं सकते। तो तब जाके हमने फिर इसका गियर बॉक्स खोला। हमें महसूस हुआ कि गियर बॉक्स में इसके प्रॉब्लम हो सकती है। जब इसकी शाफ्ट हमने देखी, बैरिंग में ऐसे देखने से कुछ नज़र नहीं आ रहा है, लेकिन अगर घुमा करके देखते हैं तो बैरिंग में हमें प्रॉब्लम नज़र आ रही है। अब ये बैरिंग हम नया ला रहे हैं और नया लाकर ये बैरिंग हम इसके अंदर लगाते हैं दोस्तों। तो ये बैरिंग लगा चुके हैं और पहले शाफ्ट को इस तरीके से अगर हम चेक कर रहे थे तो उसके अंदर प्ले महसूस दे रही थी, लेकिन अब इसके अंदर कोई प्ले नहीं है। जबकि हमने दूसरी साइड का चैम्बर भी अभी नहीं लगाया है, तब भी इसके अंदर प्ले नहीं है। और पहले दूसरी साइड का चैम्बर लगाने पर भी, यानी चैम्बर लगा हुआ था, तब भी ये प्ले महसूस दे रही थी इसके अंदर। इसी वजह से हमने इसका गियर बॉक्स खोला था और गियर बॉक्स खोल के हमें इसका फॉल्ट भी मिला। और अब देखते हैं गाड़ी हमारी ठीक रहती है कि नहीं। तो दोस्तों अब हमने गाड़ी को कम्प्लीटली बांध कर चला करके देखा है। मैं आपको वो चीज़ तो नहीं दिखा सकता था चलाते टाइम, वो आवाज़ इसकी अब ख़त्म हो चुकी है। तो आप भी अगर इस तरह की प्रॉब्लम आए तो बैरिंग चेक करें।